हेलो हाय दोस्तों, आज हम लोग 5198 और 1941 IC बोर्ड का रिव्यू करेंगे। तो मैंने पहले से ही एक बोर्ड पर इस बोर्ड और ट्रांसफार्मर को, जो कि 30030 5 एम्पियर का लगाया है मैंने, इसको एक बोर्ड पर फिट कर लिए हैं। आज इसका हम लोग साउंड टेस्ट करेंगे डबल 8 इंची और टूटर के साथ। तो मैं इसको 220 वोल्ट AC देता हूँ और इसका पेन ड्राइव लगा देते हैं। अब ऑन करते हैं। यहाँ पर कॉपीराइट का इशू आ सकता है, इसलिए मैं ज़्यादा गाने को नहीं बजा सकता हूँ। तो थोड़ा सा बजा रहा हूँ और वीडियो देखते रहिए। मैंने इसमें 30030 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज किया है। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा सॉन्ग नहीं चला सकते, कॉपीराइट इशू आ सकता है।